आज पूरा दुबई पानी में डूब गया, वह भी दुबई की एक गलती की वजह से। देखिए, मंगलवार को दुबई में 24 घंटे में इतनी बारिश हुई कि वहाँ पर गाड़ियां बहने लगी। लेकिन इतनी रेतीली और सूखी जमीन होने के बाद वहाँ पर बाढ़ के हालात बन गए। मैं तो ये सोच रहा था कि जहाँ पर कभी बारिश नहीं हुई, अचानक वहाँ पर इतनी बारिश हो कैसे गई। इसका जिम्मेदार भी दुबई खुद है। कैसे? देखो, दुबई कई बार आर्टिफिशियल रेन करवाता है क्लाउड सीडिंग के जरिए, और इस बार दुबई को कुदरत से पंगा लेना भारी पड़ गया। जैसे ही आर्टिफिशियल रेन करवाई गई, उसके बाद हालात ये हुए।